Very good morning to everyone. Students, in the last turn we have completed till here. Lesson 4. I have started lesson 4, Becoming Great. And the explanation completed till here. Okay. Now we will continue further. Open to page number 47. Marie Kom is often called Magnificent Mary because of her accomplishments. Accomplishment means achievement. And magnificent means impressive, attractive. Marie Kom के जो work थे बहुत impressive थे. जो उसने जो achieve किया था, accomplishment means the things he achieved that were very impressive. She has been the world amateur boxing champion 5 times. Mary Kom को क्या कहा और भी क्या कहते थे, often call अक्सर क्या कहते थे, magnificent Mary because of her achievements. She has been the world amateur boxing champion 5 times. She participated in the world amateur boxing champion 5 times. She participated and 5 times she won this world amateur boxing champion. In 2012 Summer Olympics in London, women's boxing was allowed for the first time. In the year 2012 in London, Summer Olympics held, and there in Summer Olympics, first time the women's boxing was allowed. For the first time the women's boxing competition held, and there she participated in the Summer Olympics in London. Mary fought tirelessly and won the chance to represent India. She fought tirelessly and she won to represent India. India को उसको chance मिला represent करने का London Olympics में. At the Olympics, Mary stayed focused through round after round and match after match until she won the bronze medal for India. In the Summer Olympics, she won the bronze medal for India. She stayed focused. उसने बहुत अच्छे से खेला, एकदम focused रही round after round, match after match, and she won the bronze medal for India. This secured her a place in sports history. Sports history में उसने अपनी जगह बना ली. In the 2014 Asian Games, Mary became even more of a sensation when she won the gold medal in South Korea. Asian Games, which was held in 2014 in South Korea, there she won the gold medal for India. उसको गोल्ड मेडल मिला था इंडिया के लिए. इन रिकॉग्निशन ऑफ हर अचीवमेंट्स इन 2013 मैरी वॉज अवॉर्डेड द पद्म भूषण, द थर्ड हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड. जितना भी उसने अवार्ड्स जो है अचीव किए थे, गोल्ड मेडल मिला उसको, ब्रॉन्ज मेडल मिला उसको, तो उसको 2013 में अवार्ड दिया गया, पद्म भूषण उसको अवॉर्डेड किया गया, जो कि इंडिया का थर्ड हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड है, उससे उसको सम्मानित किया गया. शी वॉज प्रीवियसली अवॉर्डेड द पद्मश्री इन 2010, उसको 2010 में भी अवार्ड मिल चुका था, एंड पद्मश्री इन 2010 शी वॉज अवॉर्डेड विद पद्मश्री एंड राजीव गांधी खेल रत्न, विच इज इंडियाज मोस्ट प्रेस्टिजियस स्पोर्ट्स अवार्ड. पद्म भूषण She was awarded with Padma Bhushan 2013, Padma Shri and Rajiv Gandhi Khel Ratan 2010. Mary got married in 2005 and she and her husband have 3 sons. Mary ne shadi ki thi 2005 mein aur she and her husband have 3 sons the uske. उसके 3 sons है, सॉरी. मैरी गॉट अवार्ड इन 2005 एंड शी एंड हस्बैंड हैव 3 sons हैं उनके. दे लिव इन एम्फल, इम्फल में रहते हैं वो. एज वेल एज ट्रेनिंग आर्डर्सली मैरी कंपेन्स फॉर वेरियस कॉजेज, बहुत हार्ड वर्क करती है, बहुत ट्रेनिंग
टायरलेसली एकदम ट्रेनिंग करती है और बहुत सारे कैंपेन्स को भी रन करती है, जैसे कि शी प्रमोट्स एनिमल राइट्स के लिए, प्रमोट करती है एनिमल राइट्स को। शी एनकरेजेस पीपल टू वॉलंटियर एंड वर्क टू इम्प्रूव देयर कम्युनिटीज़। पीपल को इंस्पायर करती है कि अपनी कम्युनिटीज़ को इम्प्रूव करने की कोशिश करें, जो भी उनकी बैकवर्ड थिंकिंग है उसको थोड़ा इम्प्रूव करने की कोशिश करें। मैरी इज़ पैशनेट अबाउट प्रमोटिंग हेल्थ एंड फिटनेस। अब शी इज़ अ स्पोर्ट्स वुमेन, स्पोर्ट्स में है तो स्पोर्ट्स में क्या होता है, हेल्थ और फिटनेस पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, बहुत फोकस, क्योंकि आपके हेल्थ और फिटनेस नहीं है तो यू कैन नॉट प्ले एनी टाइप ऑफ स्पोर्ट। तो वो प्रमोट करती है हेल्थ और फिटनेस को भी, बहुत प्रमोट करती। शी टीचेस एट दिस एडवांस्ड एज चिल्ड्रेन हाउ टू बॉक्स देयर बाय पासिंग ऑन द स्किल्स ऑफ डिटर्मिनेशन, स्पीड, एजिलिटी, पावर, एंड्योरेंस एंड मेंटल टफनेस। चिल्ड्रेंस को वो सिखाती है कि कैसे लाइफ को, मतलब लाइफ को कैसे आपको चलाना है, जैसे कि आपके अंदर जो भी स्किल्स हैं, जो भी आपके अंदर एबिलिटी है, जो भी टैलेंट है, उसको आपको कैसे आगे लेकर आना है, अपने जो भी चैलेंजेस आपके सामने आए उसको कैसे अपनी मेंटल टफनेस से कैसे फेस करना है चैलेंजेस को। ये नहीं कि कोई भी आपके सामने चैलेंज आया आपने गिव अप कर दिया, नो, आपने सोच लिया है कि ये चीज़ मुझे करनी है लाइफ में, तो यू हैव टू बी डिटर्मिन, मतलब करनी ही करनी है, फिर उसको गिव अप करने के बारे में नहीं सोचना है, चाहे जितनी भी मुश्किल है, एकदम मेंटली टफ रहना है, एकदम एकदम स्ट्रांग रहना है, मेंटल स्ट्रांग रहना है कि आई हैव टू अचीव दिस। तो ये वो चिल्ड्रंस को सिखाती है, टीच करती है। यू कैन लर्न मोर बाय वॉचिंग द फिल्म अबाउट हर लाइफ। आप और भी सीख सकते हैं मैरी कॉम से, अगर आप उसकी उनकी फिल्म देखेंगे या उसकी लाइफ अबाउट हर लाइफ की फिल्म देखेंगे या ऑटोबायोग्राफी देखेंगे अनब्रेक, जब रीड करेंगे उसकी ऑटोबायोग्राफी जिसका नाम क्या है, अनब्रेकेबल, ठीक है। तो ये आप अगर आप फिल्म या ये ऑटोबायोग्राफी को रीड करेंगे अनब्रेकेबल, तो यू विल लर्न मोर। टुडे मैरी इज अ हीरो टू मैनी स्कूल चिल्ड्रन लाइक यू। जैसे कि आप लोग स्कूल्स में चिल्ड्रंस हैं, वैसे ही मैरी जो है वो बहुत स्कूल चिल्ड्रंस की क्या एक हीरो है। बट यू मस्ट नेवर फॉरगेट दैट यू टू कैन बिकम ग्रेट वन डे इफ यू डू एवरीथिंग टू द बेस्ट ऑफ योर अबिलिटी एंड टेक द चांसेस दैट आर ऑफर्ड टू यू इन लाइफ। आपको भी कभी ये नहीं भूलना चाहिए कि आपके अंदर जो भी टैलेंट है, उसको अचीव करने के लिए डिटर्मिन रहना चाहिए। अगर आप डिटर्मिन रहेंगे उसको अचीव करने के लिए, तो आप कभी भी पीछे नहीं होंगे, हमेशा आगे बढ़ेंगे, बस आप भी ग्रेट बन पाएंगे। अगर आप के अंदर कोई टैलेंट है और आपने कुछ सोचा है कि मुझे ये करना है और एकदम आप डिटर्मिन है कि आपको करना ही करना है, तो कोई आपको नहीं रोक सकता। कोई भी आपको चांस मिले, आप लाइफ में कोई भी आपको चांस मिले, अगर आप उस चांस को नहीं मिस करेंगे, तो यू विल ऑल्सो बिकम ग्रेट वन डे लाइक मैरी कॉम, ठीक है। शी इज़ मैरी कॉम। यू कैन ऑल्सो बिकम लाइक मैरी कॉम इफ़ यू नेवर मिस एनी चांस और इफ यू आर डिटर्मिन टू डू वॉट यू वॉन्ट टू बिकम, ठीक है। आपको जो भी बनना है उसको अगर आपको अचीव करना है, हार्ड वर्क करना पड़ेगा और कोई भी लाइफ में चांसेस मिले उसको मिस नहीं करना है, ओके। तो दिस इज द स्टोरी ऑफ अ मैरी कॉम बिकमिंग ग्रेट। सो वी हैव कम स्टूडेंट्स, वी हैव कंप्लीटेड दिस एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस लेसन फ्रॉम दिस लेसन। तो इफ यू हैव एनी डिफिकल्टी एनी वेयर यू कैन आस्क, ओके, इन योर इंग्लिश पीरियड। थैंक यू क्लास।